अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू हतीम टेक न्यूज़। मैं हूं अब्दुल मतीन और आज की इस वीडियो में हम करेंगे अनबॉक्सिंग टेक्नो कैमन 12 एयर की। तो आज ये हमारे पास आ चुका है और ये मार्केट में जो उसका स्टॉक डिलीवर होगा वो नेक्स्ट वीक से होगा और अभी ऑफिशियल दराज पे अवेलेबल है। 20,000 रुपये की प्राइस रखी गई है। पंच होल डिस्प्ले वाली पहली डिवाइस है जो कि इस प्राइस रेंज के अंदर लॉन्च की गई है। 20,000 रुपये की प्राइस के अंदर 4GB रैम विथ 64GB रोम का वेरिएंट, 20,000 रुपये की प्राइस में पंच होल डिस्प्ले वाली डिवाइस। तो अभी अनबॉक्स करेंगे और देखेंगे डिवाइस देखने में कैसी है और बॉक्स में एक्सेसरीज क्या मिल रही हैं, डिवाइस की स्पेसिफिकेशन क्या है, सब डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि इसी तरह की मजीद वीडियो से अपडेट रह सकें। स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग टेक्नो कैमन 12 एयर की और बॉक्स का मैं आपको ओवरव्यू दे देता हूँ। बॉक्स की साइड पे ये 4-5 चीज़ें मेंशन हैं। ऑक्टा कोर प्रोसेसर, 4GB रैम विथ 64GB रोम का वेरिएंट, 16 मेगापिक्सल AI ट्रिपल रेयर कैमरा जिसके अंदर सुपर वाइड एंगल भी मिल रहा है, फिंगरप्रिंट सेंसर भी है और फेस अनलॉक 2.0 भी है। तो यहाँ पे 4 चीज़ें ये मेंशन थी। इसके अलावा यहाँ पे 464 मेंशन है, 12+1 मंथ वारंटी मेंशन है और अभी हम यहाँ पे इसकी रैपिंग उतारेंगे, फिर देखेंगे कि यहाँ पे मज़ीद कुछ मेंशन हैं चीज़ें क्योंकि वारंटी कार्ड ने छुपा दिया है। सबसे पहले रैपिंग उतारते हैं। सील भी लगी हुई है, यहाँ पे सील काट लेता हूँ। ये आ गया वारंटी कार्ड, 12 मंथ प्लस 1 मंथ वारंटी है और यहाँ पे भी कोई स्पेसिफिकेशन वगैरह मेंशन नहीं है। और यहाँ पे सिर्फ देखते हैं कलर ब्लू है, मेरे पास कलर ब्लू है, 4GB रैम में 64GB रोम का वेरिएंट ये मेंशन है। अभी निकालते हैं हम बॉक्स से डिवाइस। यहाँ पे सबसे ऊपर रखी हुई है डिवाइस और इस दफ़ा डिवाइस पे स्टिकर वगैरह नहीं है कोई। जिस तरह पहले हम टेक्नो की डिवाइसेस अनबॉक्स करते थे तो स्टिकर होता था, लेकिन यहाँ पे इस दफ़ा स्टिकर नहीं है, लेकिन प्री अप्लाइड स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा हुआ है। ये आपको मैं करीब से दिखा देता हूँ। प्री अप्लाइड स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा हुआ है और इसके अलावा डिवाइस में ऑन भी करता हूँ। बैक साइड पे भी स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा हुआ है, ये उतार देते हैं हम। और ब्लू कलर है मेरे पास इस वक्त। यहाँ पे आप देख सकते हैं 3 कैमरे और LED फ्लैश चारों एक ही बम में लगाए गए हैं, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा अचानक से देखने में फील होता है कि 4 कैमरे हों, लेकिन ये क्वाड LED फ्लैश है और 3 कैमरे हैं। फिंगरप्रिंट सेंसर बैक साइड पे है। तो डिवाइस को ऑन मज़ीद बाद में करते हैं, पहले हम देखते हैं मज़ीद कंटेंट क्या है। यहाँ पे कुछ ये IMEI स्टिकर्स हैं टेक्नो की तरफ से और यहाँ पे मज़ीद देखता हूँ क्या मिल रहा है। ये वही टेक्नो की 12+1 मंथ वारंटी, 1 मंथ एक्स्ट्रा वारंटी दे रहे हैं। कुछ यूज़र मैनुअल, क्विक स्टार्ट गाइड है और ये आ गया एक प्रोटेक्टिव केस जो कि सिलिकॉन है। सिलिकॉन केस दिया गया है और डिज़ाइन बना हुआ है इस पर। यहाँ पे कैमन लिखा हुआ है, टेक्नो कैमन, और यहाँ पे अच्छा लग रहा है कवर ये डिज़ाइन वाला। वरना हमेशा सिलिकॉन सिंपल जेली जो आती है वो इतनी ख़ास प्यारी नहीं लगती, लेकिन ये अच्छा लगता है, इस पर डिज़ाइन दिया है। उसके बाद यहाँ पे है आपकी चार्जिंग केबल और चार्जिंग केबल मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये हमें मिल रही है यहाँ पे टाइप C नहीं है, माइक्रो USB केबल मिल रही है। माइक्रो USB केबल मिलेगी चार्जिंग के लिए। उसके साथ यहाँ पे मिल रहा है चार्जर जो कि है 5 वाट 2 एम्पेयर का चार्जर। 5 वाट 2 एम्पेयर का चार्जर मिल रहा है। वाइट कलर की ऐसी सीरीज़ हैं। और यहाँ पे हम देखते हैं हैंड फ्री तो नहीं है, हैंड फ्री भी है। वाओ, 20,000 रुपये की डिवाइस के अंदर आपको इतनी सारी चीज़ें मिलने वाली हैं और ये हैंड फ्री भी हैं जो कि आप देख सकते हैं। क्वालिटी वाइज काफ़ी अच्छी लग रही हैं नोकिया की हैंड फ्री से। जब हमने नोकिया लास्ट टाइम अनबॉक्स किया था उससे तो काफ़ी अच्छी हैंड फ्री हैं। तो नोकिया को भी कुछ सीखना चाहिए दूसरे ब्रांड से।
एसेसरीज डालते वक्त। अच्छा, बाद में उसको ठीक करेंगे। उसके बाद ये यहाँ पे है सिम इजेक्टर पिन, और ये एसेसरीज खाली पूरी हो गई, बॉक्स खाली हो चुका है। ये वो एसेसरीज़ हैं जो हमें टेक्नो कैमन 12 एयर के बॉक्स में मिल रही हैं। अब हम डिवाइस का फर्स्ट लुक ले लेते हैं। ये हो गई हमारी डिवाइस रेडी फॉर यूज़। अब मैं आपको डिवाइस का पहले फर्स्ट लुक दे देता हूँ, उसके बाद हम डिवाइस की यहाँ पे डिटेल स्पेसिफिकेशन की बात करेंगे। सबसे पहले राइट साइड देखते हैं डिवाइस की। राइट साइड पे वॉल्यूम रोकर्स लगाए गए हैं। वॉल्यूम रोकर्स के साथ पावर ऑन ऑफ की मिल रही है। दोनों चीज़ें राइट साइड पे लगाई गई हैं, वॉल्यूम रोकर्स और पावर ऑन ऑफ की। अप साइड ब्लैंक है डिवाइस की, अप साइड पे हमें यहाँ पे कुछ भी नहीं मिल रहा। लेफ्ट साइड देखते हैं डिवाइस की, तो लेफ्ट साइड पर सिम ट्रे मिल रही है, और यहाँ पे मैं आपको निकाल के स्लॉट भी दिखा देता हूँ कि यहाँ स्लॉट कौन सी लगाई गई है। ये हम स्लॉट निकाल लेते हैं। ये आ गई मेरे पास स्लॉट बाहर। यहाँ पे 3 कार्ड स्लॉट मिल रही है, यानी डेडिकेटेड मेमोरी कार्ड के लिए स्लॉट अलग दी गई है, और डुअल सिम आप यहाँ पे लगा सकते हैं, दोनों नैनो सिम लग सकती हैं, तो ये प्लस पॉइंट है। इसी तरह डाउन साइड देख लेते हैं डिवाइस की। डाउन साइड पे लगाया गया है 3.5 mm का ऑडियो जैक, और उसके साथ चार्जिंग जैक लगाया गया है, माइक्रो USB, उसके साथ स्पीकर लगाए गए हैं। 3 चीज़ें डाउन साइड पर लगी हुई हैं। बैक साइड देख सकते हैं डिवाइस की। बैक साइड पे एक साथ 3 कैमरे लगाए गए हैं, विद क्वाड LED फ्लैश लगाया गया है, फिंगरप्रिंट सेंसर है, यहाँ पे कैमन AI ट्रिपल रेयर कैमरा की ब्रांडिंग हुई हुई है। फ्रंट साइड पर देख सकते हैं आप, यहाँ पे फ्रंट साइड पे फुल व्यू डिस्प्ले मिल रहा है, और यहाँ पे पंच होल में कैमरा लगाया गया है। उसके साथ यहाँ पे नॉच वगैरह, और यहाँ पे काफ़ी कम बेजल्स हैं। नॉच थोड़ी सी बड़ी है लेकिन बेजल्स काफ़ी कम हैं। अब मैं आपको उसकी स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ फ़ोन की पूरी। तो अब यहाँ पे स्पेसिफिकेशन डिस्कस कर लेते हैं टेक्नो कैमन 12 एयर की। यहाँ पे स्पेक्स क्या मिल रही है। सबसे पहले डिज़ाइन, बिल्ड क्वालिटी और डिस्प्ले की बात करते हैं। डिस्प्ले यहाँ पे 6.55 इंच का लगाया गया है, HD प्लस डिस्प्ले मिल रहा है, और यहाँ पे जो रेजोल्यूशन मिलेगा वो 720x1600 पिक्सल्स का मिल रहा है। स्क्रीन टू बॉडी रेशो बड़ी अच्छी होने वाली है। यहाँ पे 90% स्क्रीन टू बॉडी रेशो है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ पंच होल डिस्प्ले में कैमरा मिल रहा है, और बेजल्स भी बहुत कम है। चिन थोड़ी सी यहाँ पे नीचे बड़ी है, लेकिन ऊपर से नॉच वगैरह कोई नहीं है, और बेजल्स काफ़ी कम है। चिन थोड़ी सी छोटी है। 90% स्क्रीन टू बॉडी रेशो है। PPI जो है यहाँ पे पिक्सल डेंसिटी वो 268 PPI की मिल रही है पिक्सल डेंसिटी। इसके साथ यहाँ पे डिस्प्ले आपने देखा, मैं इसको ब्राइटनेस भी फुल की हुई है। डिस्प्ले यहाँ पे नॉर्मल है, इतना ज़्यादा कोई शार्प भी नहीं कहेंगे इसे, लेकिन नॉर्मल डिस्प्ले है। इस प्राइस रेंज के अंदर डिस्प्ले अच्छा है। इसके अलावा बैक साइड की बात करते हैं तो बिल्ड क्वालिटी प्लास्टिक है, पॉलीकार्बोनेट यानी प्लास्टिक की बिल्ड है, बैक साइड प्लास्टिक है, और यहाँ पे हो गया है बिल्ड क्वालिटी, डिज़ाइन और डिस्प्ले कंप्लीट। अब यहाँ पे कैमरों की बात कर लेते हैं। टेक्नो कैमन 12 एयर के अंदर जो फ्रंट पे कैमरा मिल रहा है, यहाँ पे पंच होल के अंदर लगाया गया है। 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, AI कैमरा मिल रहा है यहाँ पे हमें, और यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉलपेपर जो मैंने लगाया है वो कैमरे के साथ बिल्कुल इस तरह से वॉलपेपर मैच हो रहा है कि कैमरे का आपको पता ही नहीं चल रहा कि यहाँ पे फ्रंट पे कैमरा पंच होल में मिल रहा है। तो ये वॉलपेपर मैंने स्पेशली डाउनलोड किया है इसके लिए। इसके अलावा बैक साइड पे जो 3 कैमरे लगाए गए हैं, इसमें मेन कैमरा 16 मेगापिक्सल का होगा, दूसरा 5 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा लगाया गया है, जिसको टेक्नो क्लेम करता है कि सुपर वाइड एंगल है। उसके बाद जो 2 मेगापिक्सल कैमरा लगाया गया है, वहाँ पे मुझे कंफ्यूजन है, क्योंकि वो या तो मैक्रो कैमरा है या डेप्थ सेंसर है। तो उसके रिव्यू में भी चेक करूंगा, और मैं भी आके कैमरा सेटिंग में भी देखता हूँ कि वो वहाँ पे डेप्थ सेंसर है या मैक्रो कैमरा लगाया गया है 2 मेगापिक्सल का तीसरा कैमरा, क्योंकि यहाँ पे टेक्नो ने शो किया है मैक्रो लेंस का भी 2 सेंटीमीटर, मैक्रो शॉट फोटो शॉट का भी मेंशन किया है। तो देखेंगे कि मैक्रो कैमरा लगाया गया है या डेप्थ सेंसर लगाया गया है। इसके साथ क्वाड LED फ्लैश भी मिल रहा है बैक साइड पे। यहाँ पे कैमरा क्लैरिटी कैसी है, कैमरे की पिक्चर्स कैसी हैं, वो रिव्यू में चेक करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको फीचर्स बता देता हूँ जो मैंने आपको बताया। यहाँ पे हम देखते हैं, यहाँ पे 2x जूम मिल रहा है, मैं आपको यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये 1x जूम है, इसके बाद ये 2x जूम है। यहाँ पे अल्ट्रा वाइड मिल रहा है, यहाँ देख सकते हैं अल्ट्रा वाइड कैमरा। ये 1x को दोबारा आता हूँ, ये 1x जूम है नॉर्मल यानी। उसके बाद ये अल्ट्रा वाइड मिल रहा है, जिसको टेक्नो क्लेम करता है सुपर अल्ट्रा वाइड। उसके बाद ये मैक्रो लेंस मिल रहा है, तो यहाँ पे सुपर मैक्रो लगाया गया है। इस पर हम पिक्चर भी लेके देखते हैं मैक्रो की, करीब से कोई बिल्कुल 10 सेंटीमीटर का है ये। तो दूसरी डिवाइसेस के अंदर जो आता है वो 4 सेंटीमीटर की तक होता है, लेकिन ये 10 सेंटीमीटर का है मैक्रो कैमरा। आपने देखी 10 सेंटीमीटर पे मैंने पिक्चर ली है मैक्रो कैमरे की, और इस प्राइस रेंज के अंदर मैक्रो कैमरा भी आपको 10 सेंटीमीटर मिल रहा है, ये काफ़ी अच्छी बात है। उसके बाद ब्यूटी मोड मिल रहा है, ब्यूटी के साथ आपको यहाँ पे बुके इफेक्ट भी मिल रहा है, जो कि बैकग्राउंड ब्लर करेगा। मैं आपको एक बुके इफेक्ट की पिक्चर लेके दिखा देता हूँ। हम यहाँ पे फ्लावर को फोकस करते हैं, काफ़ी ज़बरदस्त फोकस किया है। मैं आपको दिखाता हूँ पिक्चर, ये आप देख सकते हैं इसकी बुके इफेक्ट की पिक्चर, काफ़ी ज़बरदस्त ने ब्लर किया है बैकग्राउंड में। तो पिक्चर क्वालिटी अभी यहाँ पे अच्छी लग रही है। AR शॉट्स भी हैं, यहाँ पे AR शॉट्स आपको मिलने वाले हैं, स्टिकर्स वगैरह, पैनोरामा शूट का ऑप्शन है।
इसके अलावा वीडियो के अंदर देखते हैं क्या ऑप्शन मिल रहा है हमें यहाँ पे। वीडियो के अंदर 1080p 720p और 480p, यानी मैक्सिमम जो है वीडियो रिकॉर्डिंग 1080p तक वीडियो रिकॉर्डिंग है। इसके अलावा वीडियो पे फ्लैश भी मिल रहा है। वीडियो पे भी आपको वाइड एंगल, 1x जूम, 2x जूम और मैक्रो वगैरह 3 ऑप्शन वीडियो पे भी मिलने वाले हैं, सुपर मैक्रो का। तो कैमरा भी अच्छा है यहाँ पे, इस प्राइस रेंज के अंदर काफ़ी अच्छा कैमरा लगाया गया है। अब यहाँ पे परफॉर्मेंस डिस्कस कर लेते हैं टेक्नो कैमन 12 एयर के अंदर। यहाँ पे चिपसेट वगैरह कौन सी मिल रही है, यहाँ पे आप देख सकते हैं 4GB रैम, 64GB रोम मिल रही है। 4GB रैम है विद 64GB रोम का वेरिएंट, और यहाँ पे आपको डेडिकेटेड स्लॉट भी मिल रही है मेमोरी कार्ड के लिए। फ्रंट कैमरा 8 मेगापिक्सल जिस तरह मैंने आपको बताया, बैक कैमरा 16 +5 +2 3 कैमरे मिल रहे हैं। 2 GHz का ऑक्टा कोर CPU लगाया गया है, मल्टीप्लाई बाय 8 यानी ऑक्टा कोर CPU मिल रहा है। 4000 mAh की यहाँ पे बैटरी मिल रही है और माइक्रो USB की हमें यहाँ पे चार्जिंग केबल मिल रही है। 720x1600 पिक्सल्स का रेजोल्यूशन जिस तरह मैंने आपको बताया। एंड्रॉइड 9 Pie ऑपरेटिंग सिस्टम मिल रहा है, और यहाँ पे जो चिपसेट लगाई गई है वो मीडियाटेक की Helio P22 की चिपसेट मिल रही है, जिसको दूसरे लफ्जों में मीडियाटेक MT6762 भी कहते हैं। MT6762 यानी मीडियाटेक Helio P22 की चिपसेट मिल रही है। जीपी यहाँ पे मिलेगा PowerVR GE8320 का, और 4GB रैम जिस तरह मैंने आपको बताया वेरिएंट है। 4000 mAh की बैटरी आपको मैंने बता दी। यहाँ पे एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम 9 Pie मिल रहा है। इसके साथ जो यहाँ पे हाई ऑपरेटिंग सिस्टम है टेक्नो की तरफ से, जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसका वर्जन आपको 5.5 मिल रहा है। हाई ऑपरेटिंग सिस्टम 5.5 मिल रहा है। तो ये हो गई यहाँ पे स्पेसिफिकेशन टेक्नो कैमन 12 एयर की। और यहाँ पे फिंगरप्रिंट सेंसर और यहाँ पे फेस अनलॉक की स्पीड में आपको टेस्ट कराता हूँ। बैक साइड पे जो फिंगरप्रिंट सेंसर लगाया गया है, यहाँ पे मैंने अपनी फिंगर इनरोल कर ली है यहाँ पे, और हम चेक करते हैं स्पीड कैसी है फिंगरप्रिंट की इसकी। फास्ट है, और इस प्राइस रेंज के हिसाब से काफ़ी अच्छा फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है। फेस अनलॉक भी टेस्ट करते हैं। फेस मैंने अपना इनरोल किया हुआ है यहाँ पे। आप देख सकते हैं ऑन स्क्रीन होने के बाद काफ़ी फास्ट ऑन कर देता है स्क्रीन। तो फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक दोनों इस डिवाइस का अच्छा है यहाँ पे। ये हो गई डिटेल स्पेसिफिकेशन टेक्नो कैमन 12 एयर की। ये थी अनबॉक्सिंग टेक्नो कैमन 12 एयर की। वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। डिवाइस आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप डिवाइस को बाय करना चाहते हैं तो अभी दराज पे अवेलेबल है, उसके बाद नेक्स्ट वीक तक ऑफलाइन भी अवेलेबल हो जाएगी डिवाइस। 20,000 रुपये की प्राइस के अंदर होल पंच डिस्प्ले, और ये स्पेसिफिकेशन काफ़ी ज़बरदस्त डिवाइस होने वाली है। इसका रिव्यू भी जल्दी करूंगा और इसका कंपैरिजन भी करना है इन्फिनिक्स हॉट 8 के साथ भी, ताकि आपको सही सा आइडिया हो सके आप इन्फिनिक्स हॉट 8 को बाय करें या टेक्नो कैमन 12 एयर को बाय करें। तो उस कंपैरिजन के लिए चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा और बेल आइकन पर ज़रूर दबाएं, ताकि जब वो वीडियो अपलोड हो तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। अल्लाह हाफिज़।